ओम शिव गोरक्ष भक्तों, कैसे हो आप। मैं ईश्वर से कामना करता हूँ कि आप कुशल मंगल हैं और ईश्वर आपको सदैव कुशल और मंगल बनाए रखें। आज मैं आपको सूखी खांसी और सर्दी जुकाम ठीक करने का एक बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहा हूँ। इस उपाय को आप अपनाकर अपनी खांसी और सर्दी जुकाम बिल्कुल से ठीक कर सकते हैं। यह बिल्कुल से साधारण और अचूक उपाय है। इसके लिए आपको सिर्फ पंसारी की दुकान में ही जाना है और इस चीज को लेने के बाद आपको सिर्फ 15 मिनट के बाद आपकी खांसी और जुकाम में 100% आराम मिल जाएगा। इसे आप अपनाकर अपनी सर्दी, खांसी और जुकाम ठीक कर सकते हैं। आपको ठंड ज़्यादा लगती है तो वह भी नहीं लगेगी इससे। यह बहुत ही अच्छी और महत्वपूर्ण जानकारी है। इसे आप खुद अपनाएं और खुद ठीक होने के बाद इस जानकारी को अपने यार दोस्तों को, मित्रों को, सभी को शेयर करें ताकि लोग जो मेडिकल की दवाइयाँ और गोली लेते हैं वह भी इस आयुर्वेदिक नुस्खे को अपनाकर अपना स्वास्थ्य ठीक कर सकें। यह बिल्कुल से साधारण और बहुत अच्छा काम करने वाला उपाय है। इसे आप अवश्य अपनाएं। इसके लिए आपको क्या करना है यह बात जानें। आपको पंसारी की दुकान में जाना है और बहेड़ा एक जड़ी बूटी होती है, वह पंसारी की दुकान में मांगे। बहेड़ा यह है जो आपकी स्क्रीन पर चल रहा है। इसको आप लाकर घर में रख दीजिए और इसको आप सुबह उठकर एक टुकड़ा छोटा सा अपने मुंह में रख लीजिए। यह आप मुंह में रखकर इसका जो रस है उसे आप चूसते रहिए और यह 10 मिनट के बाद आपके जो गले में खराश थी, जो खांसी थी, जो सर्दी और जुकाम में आपको ठंड लगती थी, वह यह 100% ठीक कर देगा। यह बहुत ही अच्छी जानकारी है। इसे आप अपनाएं और खुद अपना जीवन स्वस्थ बनाएं और उसके बाद अपने मित्रों के पास, अपने गांव के लोगों के पास और सभी ग्रुपों में इसे शेयर अवश्य करें, क्योंकि यह बहुत ही अच्छी जानकारियां हैं और इस टाइम में सर्दी, जुकाम में खांसी होना आम बात है, क्योंकि इस टाइम में सर्दी का ही मौसम चल रहा है। ओम शिव गोरक्ष।